ड्रोन कैमरे में कैद हुई ये तस्वीरें इम्फाल की हैं, जहां बाढ़ ने जिंदगी को थाम दिया है। इम्फाल में लगातार बारिश के बाद आई इस भयानक बाढ़ ने शहर की रफ्तार को रोक दिया है। ये तस्वीरें दिल दहला देने वाली हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कैसे पूरा इलाका जलमग्न हो चुका है। लोग खाने पीने के लिए तरस रहे हैं। बिजली और इंटरनेट पूरी तरह से ठप पड़ा है।